جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل صدق الله مولانا العظيم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم قابل احترام بزرگ و عزیز دوستو جب بھی کوئی شخص اسلام میں داخل ہوتا ہے تو سب سے پہلے وہ یہ کلمہ پڑھتا ہے جس کے ذریعے سے اسے اسلام میں داخل سمجھا جاتا ہے. وہ اپنی زبان سے کہتا ہے لا الہ الا اللہ. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب قوم کو دعوت دی, اہل مکہ کو اور عرب کو, جب پہلا آپ نے خطاب فرمایا صفا پہاڑی پر کھڑے ہو کر, آپ نے بھی یہی دعوت دی تھی قولوا لا الہ الا اللہ. اس کلمے کے اندر یہ بات سکھائی گئی کہ اللہ تبارک و تعالی کے علاوہ سب کی نفی کرنی ہے, صرف اس ایک ذات کا اس بات کرنا ہے, باقی ہر بات کی نفی کرنی ہے. اب یہ نفی کس صورت میں کرنی ہے؟ عام طور پہ معنی تو کیا جاتا ہے الہ کے معنی معبود, اللہ کے سوا معبود کوئی نہیں, یہ عام معنی کیا جاتا ہے. لیکن اس کا مفہوم بہت وسیع ہے, اس کے اندر وسعت پائی جاتی ہے کہ جب کوئی انسان یہ کلمہ اپنی زبان سے ادا کرتا ہے تو گویا وہ کہہ رہا ہے کہ اس کائنات میں بڑی ہستی کوئی نہیں, اس کائنات کی بڑی ذات کوئی نہیں, اس کائنات کو بنانے والی ذات کوئی نہیں, اس کائنات کے نظام کو چلانے والی ذات کوئی نہیں, دوسروں کی, انسانوں کی, جنات کی مشکلات کو حل کرنے والی کوئی ذات نہیں, اگر کوئی حاجت مند ہے تو اس کی حاجت روائی کرنے والی کوئی ذات نہیں, اگر کوئی طاقت اور اپنی قوت پر غرور فخر اور گھمنڈ رکھتا ہے تو اس ذات کے علاوہ طاقت والی ذات کوئی نہیں, ایک ہی وہ ذات ہے جسے اللہ کہتے ہیں. وہی حاجت روا بھی ہے, وہی مشکل کشا بھی ہے, وہی ساری طاقتوں اور قوتوں کا سرچشمہ بھی ہے, ساری عزتیں بھی اسی کے لیے. ان العزت للہ جميعا اور ان القوۃ للہ جميعا, ساری طاقت ساری قوت وہ اللہ کے پاس ہے اور ساری عزتیں وہ بھی اللہ کے لیے. تو ہر چیز کا انکار کرنا ہے سوائے پروردگار عالم کی ذات کے, اس کا اس بات کرنا ہے. اور یہی ایک نقطہ اگر ایک مسلمان کو سمجھ آ جائے تو اس کے لیے پھر راستے آسان ہو جاتے ہیں, اس کے لیے پریشانیاں کم ہو جاتی ہیں. اور اسی نقطے کو سمجھا تھا صحابہ کرام نے, جن کی تربیت جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی تو پھر وہ سمجھ گئے تھے کہ اللہ کے سوا بڑی ذات کوئی نہیں. تو پھر ان کے لیے ہر مشکل آسان بن گئی, ہر تکلیف ہر درد کا سہنا ان کے لیے آسان اور سہل ہو گیا. پھر اگر بلال کو انگاروں پہ لٹایا جاتا ہے تو وہ انگاروں پر لیٹے ہوئے بھی کہتا ہے کہ اس کی سوا طاقت کوئی نہیں. ابو جہل کے پاس کوئی طاقت نہیں, ابو لہب کے پاس کوئی قوت نہیں, طاقت اور قوت ساری اللہ کے پاس ہے. پھر اگر ابو جہل کے کوڑے
ظالمانہ انداز میں حضرت سمیہ رضی اللہ تعالی عنہا کے وجود پر پڑتے ہیں تو وہ آسانی سے سہ لیتی ہیں، ابو جہل کے برسائے ہوئے کوڑے بھی سمیہ جیسی بوڑھی خاتون کے قدموں میں لغزش پیدا نہ کر سکے، کیونکہ سمجھ گئے تھے کہ ساری قوتیں طاقتیں اللہ کی ہیں۔ اور آج یہی چیز ہمارے اندر سے نکل چکی ہے کہ ہم نے صرف یہ سمجھ لیا کہ لا الہ الا اللہ ہم نے کہہ لیا، اب سجدہ اسی ایک ذات کا کرنا ہے، باقی ہم نے اپنی مرضی کرنی ہے۔ اور پھر یہی وجہ بنی کہ آج تھوڑی سی خبر سن لیتے ہیں کہیں دور سے تو ہماری ٹانگیں لرزنے لگتی ہیں، ہم خوف سے کانپنے لگتے ہیں، نہ معلوم کیا ہوگا ہمارے ساتھ۔ اور صحابہ کرام کا مقام یہ تھا کہ جب کفار مکہ نے ایک اتحاد کر لیا تھا قبائل کا، ابو سفیان نے سارے عرب کے قبائل کو جو مشرک قبائل تھے ان کو یکجا کیا، ان سے ملاقاتیں کی اور ایک اتحاد بنایا عرب قبائل کا، یوں سمجھے کہ اس وقت کا نیٹو اتحاد تھا، وہ سارے قبائل ساری قوموں کو یکجا کیا، ایک بہت بڑا الائنس بنایا، ایک بہت بڑی طاقت اور قوت کو یکجا کیا، اور پھر ایک لشکر جرار لے کر مدینہ منورہ کی طرف حملہ آور ہونے کے ارادے سے روانہ ہوا۔ قرآن حکیم نے اس سارے واقعے کو تو بیان نہیں فرمایا، لیکن کلمہ پڑھنے والے کلمہ گو مسلمانوں کے ایمان کو ضرور بیان فرمایا ہے کہ ان کا ایمان کیسا تھا، اور یہ آنے والوں کے لیے مشعل راہ ہے۔ قرآن حکیم صرف وقتی کتاب نہیں، صرف قصے کہانی کی کتاب نہیں، صرف واقعات کو بیان کرنے والی کتاب نہیں، بلکہ اس کے اندر جو بھی اللہ نے بیان فرمایا ہے وہ آنے والوں کے لیے ایک روشنی ہے کہ وہ اسی کو دیکھ کر اپنے مستقبل کا فیصلہ کر سکتے ہیں اور مستقبل کی راہیں متعین کر سکتے ہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالی بیان فرماتے ہیں کہ جب وہ لشکر جرار لے کر اور سارے قبائل کا اتحاد کر کے ایک بہت بڑی فوج تشکیل دے کر مدینہ منورہ کی طرف روانہ ہونے لگتے ہیں، تو سب سے بڑا ہتھیار جو جنگوں میں استعمال ہوتا ہے وہ پروپیگنڈے کا ہتھیار استعمال ہوتا ہے۔ جتنا زیادہ پروپیگنڈا ہوگا اتنا زیادہ ہی آپ حاوی ہوں گے، اگر آگے والے آپ کے پروپیگنڈے سے متاثر ہو گئے، خوف آ گیا ان کے دلوں میں، ڈر گئے تو پھر وہ گئے، اور اگر وہ ڈٹ گئے تو پھر کامیابی ان کے قدم چومتی ہے۔ اور اللہ تبارک و تعالی نے قرآن حکیم میں یہ بھی بتا دیا کہ پروپیگنڈا کس کی طرف سے ہوتا ہے، کوئی بھی کرے پروپیگنڈا، کوئی بھی آپ کو ڈرائے، خیال کرنا اس طرف نہ دیکھنا، ان کے پاس بڑی طاقت ہے، بڑی قوت ہے، کچل کے رکھ دیں گے آپ کو، آپ کا ذرہ بھی نہیں ملے گا، آپ کے وجود کا ایک بال تک آپ کا نہیں ملے گا، آپ چھپ نہیں سکتے، آپ زمین کی تہ میں چلے جائیں تو وہ زمین کی تہ میں سوئی کو بھی تلاش کر لیتے ہیں، بڑی قوت ہے ان کے پاس، ڈراتے ہیں۔ تو ڈرانے والا کوئی بھی ہو، چاہے وہ انسانوں میں سے ہو، اپنوں میں سے ہو، غیروں میں سے ہو، کوئی بھی ہو، اللہ تعالیٰ کیا فرماتی ہیں، فرماتی ہیں کہ ذالکم الشیطان، وہ شیطان ہے، یخوف اولیاءہ، وہ ڈراتا ہے، لیکن قرآن کریم کا عجیب انداز ہے، عجیب اسلوب ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے کتنے پیارے انداز سے بتا دیا کہ یہ خوف کون ڈالتا ہے، فرمایا کہ شیطان، اور یہ خوف کن پر اثر انداز ہو جاتا ہے، اس کا ڈالا ہوا خوف جو اس کے دوست ہیں وہ متاثر ہوتے ہیں، جو اللہ کے دوست ہیں متاثر نہیں ہوتے، ان کی طرف جتنا پروپیگنڈا کیا جائے وہ متاثر نہیں ہوتے، لیکن جو شیطان کے دوست ہیں وہ متاثر ہو جاتے ہیں۔ تو صحابہ کرام کا جب ایمان ایسا مضبوط بنا کہ انہوں نے حقیقی معنی میں لا الہ کہہ کر ہر چیز کی نفی کر دی اور اسی کو اپنے دل میں اتار لیا، اسی کا یقین اپنے اندر پیدا کر لیا، تو پھر جب ابو سفیان عرب جماعتوں کا، عرب قبائل کا ایک جمع غفیر لے کر، ایک بہت بڑا لشکر لے کر، اتحادی قوتوں کو اپنے ساتھ ملا کر جب مکہ سے روانہ ہونے لگا، تو پروپیگنڈا کے طور پر پہلے سے آواز لگوا دی، پہلے سے اپنے کارندے بھیج دیے۔ جب پروپیگنڈا مہم میں ابو سفیان کی طرف سے بھیجے ہوئے افراد آئے نا مدینے میں، تو صحابہ کرام بیٹھے ہوئے تھے چند ایک،
किसी दरख्त के साए में बैठे होंगे या आपस में कुछ गुफ्तगू कर रहे होंगे, तो वो आने वाले आए, उन्हें कहो क्या कर रहे हो तुम तो बड़े इत्मीनान में बैठे हो, बड़े सुकून से बैठे हो, तुम्हें पता है बहुत बड़ा लश्कर जमा हो गया है तुम्हारे खिलाफ, बहुत बड़ी फौजी ताकत, बहुत बड़ी फौजी कुव्वत तुम पर हमला आवर होना चाहती है, असला से लैस होकर, मुसल्ला होकर, बहुत सारे कबाइल यकजा होकर, गोया के नेटो अफवाज तुम पर हमला आवर होना चाहती है और तुम ऐसे सुकून से बैठे हो। उन्होंने ऐसे देखा और देखकर कहने लगे अच्छा फौजी हम पर चढ़ाई करना चाहती है, तो अल्लाह ताला फरमाती है उन्होंने क्या कहा, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, हमारे लिए अल्लाह ही काफी है और सबसे ज्यादा काम बनाने वाले वही हैं, होता वही है जो अल्लाह चाहते हैं, वही होता है जो अल्लाह तबारक व तआला की मंशा और मर्जी के मुताबिक होता है, कुव्वतों से कुछ नहीं होता, असले से कुछ नहीं होता, ताकत के बलबोते पर कुछ नहीं किया जा सकता, अगर ऐसा होता तो हजार तो मुकाबले पर आए थे बदर में, हमारे पास तो 6 तलवारें थी और 6 तलवारों से कितने हमने कत्ल किए, कितने हमने गिरफ्तार किए थे, तो ताकतों का सरचश्मा अल्लाह तबारक व ताला की जात है। तो अल्लाह तबारक व ताला उनके ईमान को बयान फरमाती है कि जब उन तक ये बात पहुंचती है दुश्मन की, तो प्रोपेगंडा जब उन तक पहुंचता है दुश्मन की तरफ से फैलाया हुआ और उनको मरगूब करने की कोशिश की जाती है, उनके कदम डगमगाने की कोशिश की जाती है, उनके हौसले पस्त करने के लिए प्रोपेगंडा किया जाता है, तो अल्लाह फरमाते हैं मुतासिर तो नहीं होते, बल्कि फरमाया कि ज़ादतहुम फ़ज़ादहुम ईमाना, उनका ईमान बढ़ गया था, यह बात सुनकर ईमान उनका मजीद पुख्ता हो गया, मजबूत जम गए, डट गए अपने मकाम पर और साथ कहने लगे हमारे लिए अल्लाह की ज़ात ही काफी है। आज यही एक चीज है कि हमारे अंदर ये यकीन निकल चुका है, आज हम दुश्मन से मरूब हो जाते हैं, आज हम यूरोप से मरूब हैं, आज अमेरिका से मरूब है, ख्याल करना, ख्याल करना, वरना खा जाएंगे आपको। वही होता है जो अल्लाह चाहते हैं और यही वजह है कि आज मुसलमान हिम्मत हार चुके हैं, पहले से ही हिम्मतें पस्त पड़ गई हैं, वो इंशाल्लाह जुमे के बाद जो गुफ्तगू होगी तो असबाब वो भी बयान करूंगा मैं इंशाल्लाह कि सबब क्या है आज हमारी जिल्लत और रुसवाई का, क्यों मार पड़ रही है हमें, क्यों पीट रहे हैं वहां आज हम गैरों से। हालांकि एक वो वक्त था कि मुसलमानों को उरूज हासिल था, दुनिया पर गलबा हासिल था, मुसलमानों के नाम से दुनिया वाले डरा करते थे, खौफजदा हो जाया करते थे, मुसलमान को छींक आ जाती थी ना तो गैर मुस्लिम की शलवार खराब हो जाती थी छींकने से, और वो छींकने के बाद कहता था अल्हम्दुलिल्लाह, अब वो तो अल्लाह का शुक्र अदा कर रहा है छींकने पर क्योंकि अल्लाह के नबी की बताई हुई सुन्नत है, लेकिन वो अल्हम्दुलिल्लाह का नतीजा ही होता था कि जो साथ गैर मुस्लिम होते थे उनकी सलवारें गीली होती थी, पेशाब निकल जाता था। आज क्या वजह है, वो रुख कहाँ गया हमारा? एक वो वक्त था कि जब इतना उरूज हासिल था मुसलमानों को कि अब्बासी खलीफा मुअतसिम बिल्ला, गालिबन चौथा खलीफा है इब्न अब्बास का, मशहूर हुक्मरान गुजरा है, उनके दौर में अमूरिया जो कि रोम का एक इलाका था, रोम का शहर था अमूरिया, वहां पर एक यहूदी के घर में एक मुसलमान बांदी थी, उस जमाने में बांदियां बिका करती थी, वो बांदी थी उसकी खरीदी हुई थी मुसलमान, एक ताजर अपना सामान फिरोख्त करने गया हुआ था बगदाद से अमूरिया, वो एक गली से गुजर रहा था और उसी गली में उस यहूदी का घर था, और वो यहूदी उस वक्त अपनी उस बांदी को जो कि मुसलमान थी उसको पीट रहा था, उसे मार रहा था, और वो मार खाते हुए दर्द की शिद्दत से वो पुकार उठी, उसकी जबान पर जुमला आ गया, नाम आ गया मोतसिम का, वाह मोतसमा, हाय मोतसिम कहां हो तुम, वहीं से उसने आवाज लगाई। अब कहां रूम में ईसाइयों की हुकूमत है, वहां पर कहां रूम अमूरिया और कहां बगदाद, मुंह से निकल गया ऐ मोतसिम कहां हो तुम, मैं तर्जमा कर रहा हूं,
उस ताजर ने यह जुमला गुजरते हुए सुन लिया, वो समझ गया कि यह बांदी होगी और मुसलमान है और मारने वाला गैर मुस्लिम है। वो अपना सामान फरोख्त करके तिजारत से फारग हुआ, जब अपने मुल्क की तरफ वापस चला। अब ये हवाई जहाज का सफर तो नहीं था कि एक दिन में पहुंच गया, हो सकता है महीना लगाओ, डेढ़ लगे, दो महीने लगे। लेकिन जब वो बगदाद पहुंचा, वो घर जाने से पहले मोतसिम के दरबार में हाजिर हो गया। उसे वाकया याद था, उसे बात याद थी। वो सीधा आता है मोतसिम के दरबार में और दरबार में पहुंचकर हाजिरी की इजाजत चाहता है। जब इजाजत मिलती है तो कहता है, मौत खलीफा, ए अमीरुल मोमिनीन, मैं आपके लिए एक पैगाम लेकर आया हूं अमूरिया से, एक मजलूम बहन का पैगाम। मुतवज्जे हो गया खलीफा, कौन सा पैगाम है? उसने कहा, मैं अमूरिया गया था, रूम गया था, तिजारत के घर से मैं ताजिर हूं। वहां एक जगह से मैं गुजर रहा था अमूरिया शहर में, तो वहां पर एक यहूदी का घर था और उसके पास जो बांदी है वो मुसलमान है, वो उस पर जुल्म कर रहा था, तशद्दुद कर रहा था, उसे मार रहा था, पीट रहा था, और उस बांदी ने मार खाते हुए वहीं से आपको पुकारा था, वाह मोतसमा। जो ये जुमला सुना, मोतसिम ने अपनी जगह पे खड़ा हो गया, सीने पे हाथ रख के कहता है, लब्बैक या उख्ती, ऐ मेरी बहन, मैं हाजिर हूं। फिर वो पूछता है ताजिर से कि और बता आगे। उसने कहा कि जब उसने आपको पुकारा तो उसी वक्त वो मारने वाला यहूदी जो उसका आका है, वो उसे कहता है ताना देते हुए कि हाँ हाँ मैं देख रहा हूं, मोतसिम जो है वो अबलक घोड़े पे सवार होकर तेरी मदद को आ रहा है। तान किया उसने, मजाक उड़ाया उसकी बात का कि मैं देख रहा हूं, वो देखो आ रहा है मोतसिम अबलक घोड़े पर। अबलक घोड़े बड़े कीमती घोड़े होते हैं, निशान ज्यादा घोड़े जिनकी तादाद कम होती है। मोतसिम ने कहा ठीक है, हुक्म दिया उसी वक्त अपनी फौज को तैयार होने का और हुक्म दिया कि जितने अबलक घोड़े मुयसर आ सके जमा कर लिए जाए। तारीख बताती है कि एक ही दिन में 5,000 अबलक घोड़े तैयार किए गए और खुद अबलक घोड़े पर सवार हुआ और शाम को लश्कर रवाना हो गया, बगैर रुके, बगैर आराम किए रोम की तरफ जा रहा है और अमूरिया की सरहदों पे जा पहुंचा। वहां के हुक्मरान को पता चला कि मोतसिम तो फौज लेकर आ गया, उसने नुमाइंदा भेजा कि आप किस लिए तशरीफ लाए हैं, क्या इरादे हैं आपके, हमारे आपके दरमियान तो सुलह हो चुकी है, हम तो जंग न करने का मुआहदा कर चुके हैं और आप इस हाल में। उसने कहा मेरी बहन तकलीफ में होगी, मेरा कोई मुआहदा नहीं, आपके शहर के अंदर फला जगह पर फला मकान में एक यहूदी है और उसके पास मेरी एक बांदी है, मुसलमान बहन है मेरी, वो उस पर तशद्दुद करता है, जुल्म करता है, मारता है, पीटता है, उसने मुझे पुकारा है, मैं अपनी बहन की मदद के लिए आया हूं, अगर जंग से बचना चाहते हो तो यहूदी को गिरफ्तार करके मेरे सामने पेश करो और मेरी बहन को भी लाया जाए। चुनाचे यहूदी और उस बांदी को बाइज्जत तरीके से और यहूदी को बेड़ियां पहनाकर लाया गया। मोतसिम खड़ा हो जाता है उस बहन को देखकर, कहता है बहन मुझे पुकारा था ना, मैं आ गया हूं, ताना दिया था ना कि अबलक घोड़े पे आ रहा है, एक अबलक नहीं 5,000 अबलक घोड़े खड़े हैं। कभी ये दौर हुआ करता था, कभी हमारा ये दौर हुआ करता था, कभी मुसलमानों का ऐसा वकार हुआ करता था कि एक बहन की पुकार पर खलीफे वक्त लब्बैक कहता हुआ मदद को पहुंच जाया करता था। और एक आज है कि बहनें जिनसे दुपट्टे छीने जा रहे हैं, जिनकी इज्जतों को लूटा जा रहा है, जिनके घरों को बमों के जरिए से वीरान किया जा रहा है, जिनके बच्चों की लाशें उनके सामने तड़प रही हैं और वहीं से पुकारती है पाकिस्तानियों कहां हो तुम, और कभी कहती है ए अरब तुम कहां सो गए, कभी पुकारती है ए मुसलमानों तुम कहां हो। लेकिन मुसलमान तो अब सिर्फ तमाशा देखने वाला रह गया, बस वीडियो देख ली, ज्यादा से ज्यादा इन्ना लिल्लाह पढ़ लिया या अस्तग़फिरुल्लाह पढ़कर उसे आगे चल गए। बहुत सारे तो ऐसे हैं कहते ना दिखाओ नई चीजें। बड़ा दुख हुआ, आप ही देखते रहते हैं और कुछ साथी हमें भी भेज देते हैं कि एक फलस्तीनी सहाफी पाकिस्तानी सहाफी के साथ गुफ्तगू कर रहा था ऑनलाइन और वो कह रहा था कि तुम्हारी कल ईद है ना, कल तुम्हारी ईद है, तुम बच्चियों के लिए, बच्चों के लिए
सूट लेने की तैयारियां कर रहे हो, हम अपने बच्चों को पहनाने के लिए कफन ढूंढ रहे हैं, तुम अपने बच्चियों को हाथों में पहनाने के लिए चूड़ियां तलाश कर रहे हो, कौन सी चूड़ी मेरी बच्ची को अच्छी लगेगी, और हम अपने बच्चियों के वो हाथ ढूंढ रहे हैं जो मलबे तले दब चुके हैं। तुम ईद मनाने के लिए अपने बच्चों के लिए पार्क का इंतखाब कर रहे हो, कहां ले जाए घुमाने फिराने के लिए, और हमारे सामने हमारे वो अपने मकानात खंडर की सूरत में पड़े हुए हैं, मलबे के ढेरों पे हम खड़े हैं, हमारे पास कुछ भी नहीं। रो रो कर बता रहा था, लेकिन कहां है वो मुसलमान जो उनकी आवाज पर लबैक कह सके, कहां है हमारे पास वो मोहतसिम, कोई भी नहीं। 57 इस्लामी मुल्क हैं, सारे खामोश हैं, और कुछ अगर उनमें से कुछ आवाज कभी कभी आ भी जाती है कहीं से, तो उसके अंदर भी निफाक होता है, दोगलापन होता है, अंदर से कुछ और होता है, बाहर से कुछ और होता है, दिखाने का कुछ और। जिस तरह अमरीका कर रहा है, वो कहता है फौरी जंगबंदी होनी चाहिए, और असले के जहाज भी भेज देता, शाम को बयान देता है वो, उसका वजीर खारजा, जंगबंदी होनी चाहिए, और फिर उसी रात असले के भरे हुए जहाज भी इसराइल पहुंच जाते, दो तरफ चलने वाले। लेकिन आज मुसलमान इतना बेहिस हो चुका है, शायद के आज ये उनवान मेरा न होता, किसी और उनवान पे बात करता, लेकिन कल और परसों चुके ईद का दिन था, और गुजरते हुए देखा दुकानों पर जो स्टॉक लगे हुए थे पेप्सी और कोक के, बड़ा दुख हुआ। ये दुकानदार हजरात सुन ले, बड़ा प्यारा जुमला किसी ने कहा है, दुकानदार सुन ले, और जो नहीं सुन रहे उनको आप सुनवा दें कि आपने पेप्सी और कोक अपनी दुकान पे नहीं रखा, जिस तरह हमारे यहां दुकानों पर मदरसे के चंदे के लिए बक्स रखे होते हैं, तुमने इसराइल के चंदे के बक्स रखे हुए, चंदा दे रहे हो तुम, और इसी पैसे से वो हम पर बमबारी कर रहा है, इसी पैसे से हमारी बहनों की इज्जतें लूट रही हैं, इसी पैसे से हमारी वहां की बहनों के दुपट्टे तार तार किए जा रहे हैं, इसी पैसे से। ये ना देखे बोतल मेरे सामने स्प्राइट की पड़ी हुई है, मेरे सामने कोक की बोतल पड़ी है, खुश रहो आप, फलस्तीन के मासूम बच्चों का खून भरा हुआ है इसके अंदर, कुछ तो खैरत होनी चाहिए। हजरत मुफ्ती तकी उस्मानी साहब दामत बरकात हम जैसी शख्सियत, वो 80-85 साल बुजुर्ग, इंतहाई संजीदा शख्सियत, फकीह उम्मत, मुफ्ती दौरान, बयक वक्त मुफस्सिर भी हैं, मुहद्दिस भी हैं, मुफ्ती आजम भी हैं, अल्लाह ने एक मकाम मर्तबा दिया है, जो सोच सोच कर और तोल तोल कर बोलने वाले हैं, वो भी इतने जज्बात में आ गए, उन्होंने फरमाया कि जब तुम इतना ही नहीं कर सकते तो अपने आप को मुसलमान कहलवाना छोड़ दो, ये न कह कहा करो कि मैं मुसलमान हूं, इतना भी नहीं कर सकते तुम, वहां नहीं जा सकते, उनकी मदद नहीं कर सकते, लड़ नहीं सकते, उनके साथ शामिल होकर उनकी सफों में खड़े नहीं हो सकते, तो कम से कम उनके दुश्मनों की मदद तो ना करो। और हमारा हाल यह है कि हम अपने घरों के अंदर बड़े फखर से बोतलें लेकर आती हैं, मेहमानों के सामने पेश कर देती हैं, मेहमान भी पी रहे होते हैं। और ये बात मेरी की याद रखें, ये बायकॉट हर मुसलमान को करना चाहिए, वरना फिर मुफ्ती तकी उस्मानी साहब वाली बात है, वो ये कहना छोड़ दे कि मैं मुसलमान हूं, अगर मुसलमान है तो उसको करना चाहिए, और ये आरजी भी नहीं है, इसका जंगबंदी के साथ ताल्लुक नहीं है, मुस्तकिल बुनियादों पर होना चाहिए, वो हमारे मुस्तकिल दुश्मन है, वो शुरू से लेकर आज तक इस्लाम के और मुसलमानों के और पैगंबर इस्लाम के दुश्मन रहे हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेअसत से पहले, आपकी विलादत के बाद, उनके पास चूंकि तौरात मौजूद थी, किताबें मौजूद थी, इल्म था उनके पास, उन्होंने मालूम कर लिया था कि वो आखिरी पैगंबर जो आने वाले हैं पैदा हो चुके हैं, उन्होंने अपने दस्ते तश्कील दे दिए थे माजल्ला आपको कत्ल करने के लिए। आपने वाकया सुना होगा, जब आप अपने चचा के साथ अबू तालिब के साथ गए थे, लड़कपन में छोटी उम्र में गए थे तिजारत के लिए मुल्क शाम, तो वहां के राहिब ने कहा नहीं था अबू तालिब से, इनको वापस ले जाओ, बंदे पीछे घूम रहे हैं, तलाश कर रहे हैं। जब ये हजरत हलीमा के पास थे, अभी दूध पीते थे, तो उस वक्त भी यहूदी वहां तलाश कर रहे थे, ये उस वक्त के दुश्मन है, और आज तक वही दुश्मनी है, और हम भूल जाते हैं। हमारा हाल तो ये है, नाराज ना होना, हमारा हाल ये है कि आज से कोई 20-25 साल पहले की बात है,
नॉर्वे डेनमार्क वगैरह ने गुस्ताखी की थी इंतहा दर्जे की, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुस्ताखाना खाके शाये किए थे, आपको याद होगा। सबसे पहले नॉर्वे डेनमार्क वगैरह ने हुकूमती सतह पर उनको तामन हासिल था जिन्होंने काम किया था, और नॉर्वे और डेनमार्क की यहां पर सिम चल रही थी टेलीनॉर, याद है आपको, बैकआउट किया था उस वक्त किया था। अब मैं आपसे पूछता हूं कि कौन कौन बैकआउट कर रहा है, हर एक की जेब में होगी सिम, अभी अब भी होगी टेलीनॉर की सिम। हमारा हाल तो ये है, फिर चंद दिन हमने कर लिया उसके बाद गए, जज्बात खत्म। मुस्तकिल बुनियादों पर होना चाहिए, हालांकि वो टेलीनॉर अभी तक वही है, उनके काम करतूत वही है अभी तक, वो बदल नहीं गए, हम बदल गए, हमने गैरत ईमानी को छोड़ दिया, वो नहीं बदले। आज भी अगर आप फलस्तीन के लिए फंड टेलीनॉर के जरिए से भेजना चाहें तो वो नहीं जाएगा, चेक करके देख लें। फलस्तीन के लिए अगर आप तावन करना चाहते हैं, माली तावन फंड भेजना चाहें, कोई रकम भेजना चाहें, टेलीनॉर नहीं भेजेगा, और हम भूल गए सब कुछ। तो ये बायकॉट जो है ये बाकायदा और मुस्तकिल तौर पे होना चाहिए, होना चाहिए नहीं होना चाहिए, आप भी करें, दूसरों से भी कराएं, दूसरों से भी कराएं, जो आपकी जान पहचान वाले जो ताल्लुक वाले हैं उनसे भी कराएं। यही कम अज कम ये तो हम कर सकते हैं ना, अपने भाइयों के साथ मदद ये तो कर सकते हैं, उनकी मईशत पर जरब तो लगा सकते हैं। मैंने पहले भी अर्ज किया था, आपको याद होगा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये सुन्नत है, अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना मुनव्वरा तशरीफ लाने के बाद सबसे जो पहला काम किया था वो आपने कुरैश की मईशत पे जरब लगाई थी, और यहूद की मईशत पर भी जरब लगाई थी। यहूदी मजबूत थे मदीना मुनव्वरा में, तीन बड़े कबाइल बनु कैनका, बनु नजीर, बनु कुरैजा मशहूर कबाइल थे, और सारी तिजारत पर होल्ड उनका था, यहूदियों का था, और जो मार्केटें और जो बाजार और जो मंडियां लगती थी वो यहूद के कबाइल में लगती थी, जहां यहूदी कबीला आबाद है वहां पर मंडी लगती, तिजारती काफिले बाहर से आते वहीं पर आते थे, और बाकी जो लोग थे औस और खजरज के जो बाद में साबा अंसारी कहलाए, ये सारे वहां जाया करते थे तिजारत के लिए, खरीदो फरोख्त के लिए। अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तशरीफ लाए मदीना मुनव्वरा में, तो आपने यहूद की इस मुआशी कुव्वत पर जरब लगाते हुए फरमाया था अंसार से कि तुम्हारी मार्केट, तुम्हारी मंडी, तुम्हारा बाजार अपना होना चाहिए, और मदीने में अलग बाजार बनाया गया जिससे उन पर असर पड़ा, तिजारती उनकी तिजारत पर असर पड़ा, ये एक मईशत पर जरब लगाई गई थी। और ये जंग बदर जो हुई थी क्यों हुई थी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जंग करने के इरादे से नहीं निकले थे, वो तो जंग हो गई, हालात बन गए, आप अपने सहाबा के साथ 313 जवानों के साथ जो निकले थे मदीना मुनव्वरा से जंग करने नहीं निकले थे, बल्कि आपको इत्तला मिली थी कि बहुत बड़ा तिजारती काफिला अबू सुफियान की सरकर्दगी में वो गुजरने वाला है यहां से, तो आप वहां से साथियों के साथ निकले थे उनकी मईशत पर जरब लगाने के लिए, ताकि उनको पता चले कि अब हमारे लिए तिजारत करना आसान नहीं होगा, अगर हमने मुसलमानों को छेड़ा और मुसलमानों को सताया, पैगंबर इस्लाम को हमने सताया, तो अब तिजारत करना आसान नहीं रहेगा, अब ये रास्ते महफूज नहीं हमारे लिए। तो आपने वहां पर भी उन पर उनकी मईशत पर जरब लगाने के इरादे से आप बाहर तशरीफ लाए थे, बाद में जंग हो गई थी। ये सुन्नत है मईशत पर जरब लगाना किसी भी कौम के खिलाफ, अगर उस कौम की ताकत और कुव्वत को कमजोर करना है तो उसकी मईशत को कमजोर करना पड़ेगा, और जब उनकी माशी हालत कमजोर होगी तो फिर वो जंग के काबिल नहीं रहेगा। ये तो आप सारे समझते हैं ना, ये तो सराकी में भी कहते हैं ना कि वो कुछ नखरे कर रहा हो तो क्या कहते हैं, पैसे यहां से कूट दे, ऐसे कहते हैं ना जी, पैसे यहां से कूट दे, तो उनके पास पैसा होगा तो असला बनाएगा ना, पैसा होगा तो जंग करेगा, जब होगा कुछ नहीं तो क्या करेगा। इसलिए मुआशी तौर पर बैकॉट करना जरूरी है इस वक्त मुसलमानों के लिए। पेप्सी के बगैर आप जी सकते हैं, पेप्सी के बगैर जी सकते हैं आप, कोक के बगैर आप जी सकते हैं, उनकी मसनूआत के बगैर आप दूसरी चीजें इस्तेमाल करके जिंदगी गुजार सकती हैं, शायद कि अच्छे तरीके से गुजार सके। इसलिए खुदा रा उनके उड़ते हुए दुपट्टों को देखें, उनकी लुटती इज्जतों को देखें, उनके मासूम बच्चों को देखें, मामूली का बात नहीं है। ईद के रोज एक एक घर से छह छह जनाजे उठे,
छह जनाजे, मजाक नहीं है, किसी बाप के सामने तीन बेटे और तीन पोतों की लाशों का आना आसान नहीं है। जो बाप बैठे हैं जरा दिल थाम कर आंखें बंद करके जरा तसव्वुर तो करें अपने बेटों का, हम भी बेटे रखते हैं, तसव्वुर करें तीन जवान बेटे तीन पोते लाशें पड़ी हैं और फिर साथ वो बाप, वो मजलूम बाप उनके जनाजे में शरीक भी नहीं हो सकता। लेकिन इस्तेकामत का वो पहाड़, सहाबे इकराम की वो औलाद, वो अरब के हकीकी वारिस, जब इत्तला मिलती है कि तीन जवान बेटे भी आपके शहीद हो गए और तीन पोते भी शहीद हो गए, तो वहीं पर खड़े खड़े वो कह देता है इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, और उसके बाद आसमान की तरफ देखता है कहता है अल्हम्दुलिल्लाह। मामूली बात नहीं है, दिल थाम कर जरा देखें, मामूली बात है क्या? बहुत बड़े जिगर वाले लोग हैं वो तो कुर्बानियां दे रहे हैं। और साथ मैंने पहले भी अर्ज किया था, अब भी अर्ज करता हूं कि मस्जिद अक्सा की आजादी के लिए लड़ना यह हर मुसलमान का फरीजा है। हर मुसलमान को चाहिए कि मस्जिद अक्सा की आजादी के लिए जुद्दोजहद करे, जितना उसके अंदर ताकत और कुव्वत है उसी के मुताबिक करे, क्योंकि वही हमारा किबला अव्वल है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसी की तरफ रुख करके नमाजें अदा फरमाई है, आपके सहाबा ने आपके साथ उसी की तरफ रुख करके नमाजें पढ़ी है, मक्की जिंदगी पूरी और मदनी जिंदगी में 17 महीने तक आपका किबला मस्जिद अक्सा रहा है। और फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो सफर मेराज पेश आया, मेराज का सफर भी मस्जिद अक्सा से ही शुरू हुआ था। पहले तो सफर असरा था मक्का से बैतुल मकदस तक, वो असरा है, सुभान अल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैला, मदन पारे में अल्लाह ताला ने बयान फरमाया। और जो सफर मेराज है आसमानों की तरफ जाना, वो मस्जिद अक्सा से शुरू हुआ था। और यही वो मस्जिद अक्सा है जिसमें जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1,24,000 अंबिया अलैहिस्सलाम की इमामत कराई थी, और यहीं पर आपको लकब इमामुल अंबिया का मिला। आज वो मस्जिद यहूद के कब्जे में है, आज वो छिन चुकी है मुसलमानों से जो सदियों मुसलमानों के पास रही है, आज हमारी नालायकी की वजह से, आज हमारी बुजदिली की वजह से आज वो हमसे छिन चुकी है। ताकत कम नहीं है हमारे पास, अफरादी कुव्वत हमारे पास कम नहीं है, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले से इरशाद फरमा दिया था। आपने सहाबा किराम के सामने एक मरतबा फरमाया था, एक वक्त वो आएगा कि जब दुश्मन कुव्वतें और दुनिया के काफिर तुम पर हमला आवर होने के लिए एक दूसरे को ऐसे बुलाएंगे जैसे खाने पर लोगों को दावत दी जाती है। चंद बंदे यहां दस्तरखान पे खा रहे हैं ना, तो गुजर रहे उसे कहते हैं आओ भाई शामिल हो जाओ, दूसरा वहां से आओ भाई आप भी आ जाए। फरमाया कि इस तरीके से काफिर एक दूसरे को दावत देंगे, आओ भाई आप चखो इनको जरा। अब देख लें वहां पर कितने ममालिक हैं, वहां पर यकजा होकर हमलावर हो रहे हैं, एक दूसरे को दावत दे रहे हैं। वो तो वहां पे हैं, हमारे जो पड़ोस में रहते हैं ये भी वहां पर पहुंच गए लाल चादरें लपेट कर, हिंदुस्तान के हिंदू, ये तो एक ही चीज है, यहूद हूं या हनूद ये दोनों एक ही हैं। इस्लाम दुश्मनी में अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान हकीम में फरमाया कि तुम दुनिया में देखोगे इस्लाम दुश्मनी में सबसे ज्यादा कौन है, फरमाया कि लतजिदन अशद्दन नास, ज्यादा शिद्दत वाले लोग जो इस्लाम की मुखालफत में सबसे आगे आगे हैं, फरमाया कि वो सबसे पहले यहूद हैं, वल्लज़ीन अशरकू, उसके बाद वो जो मुशरिक हैं यानी ये हिंदू हो गए, मुशरिक ये ना बुतों की पुजारी। इस्लाम दुश्मनी में यहां से पहुंच गए वहां तक, इनकी फौजें वहां पर लड़ रही हैं, तो काफिर एक दूसरे को दावत दे रहे हैं वहां पर। सहाबे कराम परेशान हो गए, ये कैसे होगा? अर्ज करते हैं या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या हमारी तादाद बहुत कम होगी? आपने फरमाया नहीं, तुम्हारी तादाद बहुत ज्यादा होगी, तादाद बहुत ज्यादा होगी, लेकिन होगी कैसे? फरमाया कि पानी के ऊपर झाग की तरह होंगे, खसो खाशाक की तरह होंगे। तादाद है, अब देख लें 1 अरब से ज्यादा मुसलमान है, 57 मुल्क हैं इस्लामी, तादाद अफरादी कमी तो नहीं है हमारे, गिनती के हिसाब से देखें तो कितने हैं। लेकिन फरमाया कि जिस तरह झाग होता है ना पानी के ऊपर,
या खसो खाशाक, जैसे आपने देखा होगा सैलाब आता है ना, पानी आता है वो बाहर से, तो फिर तिनके और ये जो चीजें पड़ी होती हैं, ये सारी चीजें पानी अपने साथ उठा लेता है, और वो सारी चीजें ऐसी आ जाती हैं कि पानी को छुपा देती हैं, पानी को छुपा देती हैं, ऊपर सारा वो तिनके होते हैं और कागज होती है और शॉपर होती है और ये सारी चीजें ऊपर होती है, पानी नीचे छुप जाता है, लेकिन उनकी हैसियत कोई नहीं होती, पानी जहां ले जाता है वहां चल रहे होते हैं, उनके अपने अंदर ताकत कुव्वत नहीं होती। फरमाया तुम्हारा ये हाल होगा। तो फिर सहाबा इकराम ने पूछा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऐसा क्यों होगा, उसकी वजह क्या होगी? तो आपने फरमाया कि उसकी वजह यह होगी कि तुम पर वहन तारी हो जाएगा। वहन, वाहा नून, वहम नहीं, वहन। तो फिर सहाबा ने पूछा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये वहन कौन सा नया लफ्ज है, ये क्या है? आपने इरशाद फरमाया कि दुनिया से मोहब्बत और मौत से नफरत। आज देख लें, हालांकि ये तो यहूद के बारे में है, कुरान करीम में आता है कि वो मौत को पसंद नहीं करते, दुनिया की जिंदगी को पसंद करते हैं, वो दुनिया की जिंदगी को पसंद करते हैं, मौत को पसंद नहीं करते, डरते हैं मौत से, खौफदारी होता है उन पर मौत के नाम से। और मुसलमान तो हर वक्त मरने के लिए तैयार होता है, मुसलमान के अंदर तो एक जज्बा पाया जाता है, वो तो दुनिया को जल्द छोड़ना चाहता है, रब ताला की मुलाकात का शौक उसके दिल में होता है। वो एक अल्लाह वाले फौत हुए थे कि ख्वाब में मिले किसी को, पूछा हजरत क्या हुआ, फरमाया तुम्हारी गंदी दुनिया से जान छूट गई, गंदी दुनिया से जान छूट गई। तो जो ऐसे होते हैं मोमिन सही मानों में, वो तो जिंदगी पर मौत को तरजीह देते हैं वो, और फिर शहादत ये तमन्ना हुआ करती है एक मोमिन की, एक मुसलमान की। लेकिन फरमाया कि तुम पर एक खौफ तारी होगा मौत का, मौत से तुम नफरत करोगे और जिंदगी से तुम मोहब्बत करने लगोगे, फिर तुम्हारा हाल ये होगा कि दुनिया की काफिर ताकतें और कुव्वतें एक दूसरे को दावत देंगे तुम पर हमलावर होने के लिए। आज हमारा वही हाल हो चुका है, आज वो ईमान हमारा, वो यकीन वो कामिल नहीं रहा, आज हम मरऊब हो चुके हैं, हम पर रोब तारी है, हम पर खौफ तारी है, हम मरऊब हैं, हम डरे हुए हैं, खौफ जदा है, खा जाएंगे काफिर हमें। हम सिर्फ हम नहीं, हमारे हुक्मरान भी सारे के सारे, और फिर हमारे अंदर बाकी अगर जरूरत कोई नहीं तो कम अज कम इतना तो कर सकते हैं कि उनको मुआशी जरब जितना हमसे हो सके वो तो कर ले। आप ये ना देखें कि फलां क्या कर रहा है, फलां क्या कर रहा है, अब दूसरों को छोड़े अपना देखें मैं क्या कर रहा हूं। वह एक बादशाह ने अपने वजीर के सामने तस्करा किया कि मेरी कौम मुझसे कितनी मोहब्बत करती है। वजीर ने कहा, जनाबे वाला, पहले बड़ा एहतराम था आपकी रियाया का अपने दिलों में आपके लिए, लेकिन अब वो नहीं रहा। बादशाह ने कहा, कैसे हो सकता है? उसने कहा, बिल्कुल आप चेक कर ले, अब वो आपकी बात शायद ना माने। बादशाह ने कहा, ऐसा हो नहीं सकता, मुझसे बड़ी मोहब्बत करते हैं, मैं जो भी कहूंगा वो करेंगे। वजीर ने कहा, ठीक है जी, महल के सामने तालाब बनवाते हैं। एक पक्का पुख्ता तालाब बनवाया गया, और बनाने के बाद जब तैयार हो गया, बादशाह से कहने लगा वजीर साहब के, हुजूर आप आज ऐलान कर दें, हर घर में भेड़े हैं, बकरियां हैं, गाय भैंसे हैं, उस जमाने में तो हुआ करते थे हर घर के अंदर दूध के लिए, तो आप ऐलान कर दें कि आज रात को, चूंकि चांद भी नहीं है, अंधेरा है, तारीख रातें हैं, तो आप ऐलान कर दें कि हर शख्स अपने घर से एक गिलास दूध का लाए, तालाब में डाले, हर शख्स एक एक गिलास, ज्यादा नहीं। बादशाह ने ऐलान कर दिया। उसने कहा वजीर से कि क्या होगा? उसने कहा जी सुबह देख लेंगे। अब जब ऐलान हुआ ना, तो आपने भी सुना, मैंने भी सुना, तो मैंने सोचा कि यार इतने शहर के लोग दूध डालेंगे, अगर मैं एक गिलास पानी डाल दूं तो क्या होगा। मैंने गिलास पानी का भरा और ला कर डाल दिया। जो बात मैंने सोची थी आपने भी वही सोचा कि यार मेरे एक गिलास पानी से क्या होता है, आपने पानी डाल दिया। ये करते करते सुबह हो गई, तालाब तो भर गया, लेकिन जब बादशाह देखने के लिए आया तो सारा तालाब पानी से भरा हुआ था। हर एक की सोच ये थी तो भरा हुआ था पानी से, और अगर सबकी सोच नियत ठीक होती तो दूध से भरा होता। तो हम अपनी नियत ठीक कर लें, दूसरों की भी ठीक हो जाएगी, हमारा असर दूसरों पर पड़ेगा। और अगर हम कुछ नहीं कर सकते अपने फलस्तीन के मजलूम, अपने बहन भाइयों के लिए, उन मुजाहिदीन के लिए कुछ नहीं कर सकते, तो कम से कम उनके जो दुश्मन हैं, और सिर्फ उनके नहीं, आलम इस्लाम के जो दुश्मन हैं, क्योंकि उनके मंसूबे बड़े खतरनाक हैं, तो जो आलम इस्लाम के दुश्मन हैं
कम से कम उनकी उनकी मईशत पर तो एक जरब लगा सकते हैं हम, और वो बायकॉट की सूरत में जरब लगाई जा सकती है। इसलिए मेरे आपसे गुजारिश है, और आप इसके मुबल्लिग बन जाएं, आप इसके मुबल्लिग बन जाएं, आप दूसरों को बताएं कि उनकी जितनी मसनूआत हैं उसके बगैर हमारा गुजारा हो सकता है, हम जी सकते हैं, जिंदगी गुजार सकते हैं, बल्कि उनसे अच्छी चीजें हमको मिल सकती हैं, अपने मुल्क की अपने वतन की बनी हुई चीजें मिल सकती हैं हमें। तो लिहाजा उनका मुकम्मल तौर पर बायकॉट होना चाहिए जितनी मसनूआत हैं। और ये बायकॉट एक दो दिन चार दिन के लिए नहीं, सिर्फ जंग तक के लिए नहीं, बल्कि जिंदगी भर के लिए होना चाहिए। ठीक है भाई, बायकॉट करेंगे ना, माशाल्लाह। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।